हेलो दोस्तों, मैं सपना शर्मा और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल होम रेमेडीज़ फॉर बेबी में। दोस्तों, हम आपको इस चैनल के माध्यम से छोटे बच्चों की देखभाल एवं बचपन से होने वाली छोटी बड़ी समस्याओं को कैसे ठीक रख सकते हैं, उन सभी पर बात करने वाले हैं। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले चैनल पर आप नए हैं तो उसे सब्सक्राइब एवं लाइक करना ना भूलें, जिससे चैनल पर आने वाली सभी वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएँ। तो आज मैं बच्चों को सर्दी और खांसी से कैसे बचाएं, इस पर बात करने वाली हूँ। 1 चम्मच सरसों के तेल में 1 लहसुन की कली, 2 लौंग और चुटकी भर अजवाइन डाल करके उसे अच्छा गर्म कर लें। उसके बाद उसे हल्का गुनगुना कर लें। उसके बाद उसे छान लीजिए। हल्का गुनगुना रहने पर बच्चे की छाती, पैर के तलवे, हाथ की हथेलियाँ और पीठ पर अच्छे से मल दें। याद रहे, इसे रात को सोने के पहले करना है, जिससे बच्चे को गर्माहट बनी रहेगी। नंबर 2, 1 चम्मच अजवाइन को और उसमें 2-4 लहसुन की कलियों को गैस पर एक तवे में हल्का सेक लें। सेकने के बाद एक रुमाल में बांध लें। बांधने के बाद आप अपने बच्चे के सिरहाने पर इसे रख दीजिए, जिससे रात भर बच्चे को उसकी खुशबू मिलती रहेगी, जिससे उसे सर्दी एवं खांसी से बचाया जा सकता है। नंबर 3, 1 चुटकी हींग को और 1 चुटकी भर गर्म पानी को अच्छे से मिला लें और इसे बच्चे की छाती, पैर के नाखून और हाथ के नाखून पर अच्छे से लगा दें। याद रहे, इसे रात को सोने के पहले करना है, जिससे बच्चे को सर्दी से राहत मिल सकती है। या फिर आप कच्ची लहसुन की कलियों को, 2 या 3 लहसुन की कली हो, उसे एक धागे में डाल करके बच्चे के गले में बांध दें, जिससे उसे सर्दी से राहत मिल सकती है। थैंक्स फॉर वॉचिंग होम रेमेडीज़ फॉर बेबी। दोस्तों, यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब एवं लाइक एवं शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।